गाइस नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आपको एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी दिखाने वाले हैं जिसका फायदा आपको कोल्ड, कफ और ये जैसे कि मौसम चल रहा है वायरस का और डाइजेशन जैसी प्रॉब्लम्स में आपको बहुत रिलीफ करने वाला है। तो गुड़ जैगरी, जो कि सबको पता है बहुत अच्छा है विंटर्स में और समर्स में खाना खाने के बाद। हमारे नॉर्थ इंडिया में तो एक रीत है कि खाना ही खाना है, पर उस गुड़ के अंदर भी एक स्पेशल रेसिपी है जो आज आपको दिखाने वाले हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं। अभी हम आपको बताएंगे इंग्रेडिएंट भी, हमने गुड़ में क्या क्या डालना है। ये हमने गुड़ लिया है, काट लिया है इसको हमने 200 ग्राम के लगभग है। और इसमें 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सौंफ और 1 चम्मच हमने लिया है नारियल पाउडर, आधा चम्मच तेल और आधा चम्मच अजवाइन भी लिया है। और आप चाहें तो पिसा हुआ धनिया भी थोड़ा सा डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। अब हम पहले जीरा, अब ये जीरे और सौंफ को भुना जा रहा है लो फ्लेम पे। देख सकते हैं आप कितने अच्छे से ये जीरा और सौंफ भुन चुका है बिना किसी 2 मिनट बस। इसको निकाल लेंगे, भून के अब इसको निकाल लेना है प्लेट में वापस से। इसमें अदरक का रस डालेंगे, ये जिंजर का कद्दूकस किया हुआ अदरक, उसका निचोड़ के, और ये गुड़ डाला है। लो फ्लेम पे बनाना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे है। अब ये जूस जो है अदरक का, इसी से गुड़ पिघल जाएगा। इससे गुड़ पिघल जाएगा, हीट मिलेगी तो पिघल जाएगा। देख सकते हो आप कितने अच्छे से गुड़ पिघल रहा है। ये 5 मिनट का प्रोसेस है जिसमें गुड़ अच्छे से पिघलेगा और फिर इसमें हम ये बाकी का मिक्सचर जो है मिलाएंगे। ये आपको सर्दी नहीं लगने दे सकता, छोटे बच्चों को आप दे सकते हो। तो जैसे खाना खाने के टाइम दे सकते हो, खाना खाने के बाद इमीडिएटली दे दिया। जैसे छोटे बच्चे दूध पीते हैं उसके साथ आप दे सकते हो, रात को सोने के टाइम दे सकते हो, सुबह एम्प्टी स्टमक दे सकते हो। तो एनी टाइम अगर आप इसको कंज्यूम करते हैं, इट इज बेस्ट फॉर योर बॉडी। हाँ जी गाइस, देख सकते हैं आप बिल्कुल अच्छे से पिघल गया। अब इसमें हमने डाल दी हैं सारी चीजें और अब इसको मिक्स कर देंगे और ये हमारा मसाले वाला गुड़ तैयार हो जाएगा। वेरी टेस्टी। अगर चाहें तो इसमें हल्की सी काली मिर्च डाल सकते हैं, काली मिर्च डाल सकते हो, सूखा धनिया पाउडर भी सूखा धनिया डाल सकते हो, धनिया पाउडर पिसा हुआ, खुशबू भी बहुत अच्छी है इसकी। हल्की सी काली मिर्च, हल्की सी काली मिर्च चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं। अगर बच्चे खाएंगे तो बेशक नहीं डालो, खाए तो फिर डाल सकते हैं। और इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से। आप देख सकते हो कितने अच्छे से गुड़ पिघल गए। इसको बाइंड करने के लिए थोड़ी सी शक्कर डालेंगे, बाइंड करने के लिए थोड़ी सी शक्कर डाल देंगे और थोड़ा मिठास बढ़ जाएगी। इंग्रेडिएंट है गाइस देसी घी। तो ये भी पता ही है कितना बेनिफिट करता है, तो ये भी एक बाइंड करने के लिए बहुत अमेजिंग है। तो ये हमने डाल दिया देसी घी। देख सकते हैं आप, ये कंसिस्टेंसी चाहिए हमें, इतना गाढ़ा हुए। अब ये इसको थोड़ी देर ठंडा होने देंगे तो ये हो जाएगा सेट। फिर इसके क्या करोगे, पीसेस काटोगे? हाँ, फिर इसके पीसेस बना के रख देंगे, छोटे छोटे पीसेस काट के रख देंगे। जब ये थोड़ा सा पेस्ट की तरह बन जाएगा गाढ़ा गाढ़ा, तो इसको ठंडा होने पे ज्यादा नहीं पकाना, नहीं तो वो हार्ड हो जाएगा। ज्यादा पकाना नहीं है तो फिर वो हार्ड हो जाएगा। हाँ जी गाइस, अब देखो प्लेट में डाल के अब इसको सेट कर रहे हैं। प्लेट में हल्का ऑयल लगा लेना है और इसको ऐसे अब जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा इसके पीसेस काट देंगे। हाँ, बिल्कुल ठंडा होने के बाद तो हार्ड हो जाएगा।
हल्का गर्म होना चाहिए जब आप इसको फैलाएंगे। ठीक तो है। ये देखो फैला दिया और इसको हम पीसेस भी करेंगे अभी। अब हमने इसको हल्का सा ऑयल लगाया था थाली में, और जब ये थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, थोड़ा सा, नहीं तो ये बिल्कुल ठंडा होगा तो हार्ड हो जाएगा। पीसेस नहीं कट पाएंगे। हाँ, पीसेस नहीं बन पाएंगे। मतलब ये बर्फी जैसा जब हो जाए। हाँ, कुछ भी वो तो amazing। साइज तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मतलब एनर्जी बार बन गई। ठीक है, देख सकते हैं आप छोटे छोटे पीसेस काट दिए। अब आपको एक पीस निकाल के दिखाते हैं। वैसे तो ठंडे होने के बाद देख सकते हैं आप, ये अभी बर्फी की तरह है, ठंडा ठंडा होएगा तो ये हार्ड हो जाएगा, बिल्कुल गुड़ बन जाएगा दोबारा से। और आप इसको गाइस हम रख रहे हैं मंदिर में, ताकि ये चार्ज हो जाए और भी पावरफुल हो जाए, तो जो भी खाए उसको प्रसाद की तरह बेनिफिट दे।